हेलो फ्रेंड्स, आज आम यही वीडियो एक सुंदर जलप्रपात देखा जहाँकि एक सुंदर पिकनिक स्पॉट मध्य। यह निकटर एक डैम थिबारु एही स्थान को एक इको टूरिज्म केंद्र भाव में विकसित करने को राज्य सरकार निष्पत्ति नैछंती एवं एठारे एहार कार्य मध्य आरंभ हो सारी। देवझरण जलप्रपात संबलपुर जिलार जुजमुरा तहसील अधीनस्थ तालझरण ग्राम में रही। यह संबलपुर ठारू 40 किलोमीटर दूर में रही एवं यह संबलपुर एवं रेढ़ाखोल मध्य जातीय राजपथ ठारू 5 किलोमीटर दूर में अवस्थित। वर्तमान आमे पहुँचीजे देवझरण डैम पाखक। यही ठारू मात्र 500 मीटर दूर में देवझरण जलप्रपात रही। यही स्थानर अति निकट को जीवाई रास्ता रही अछि, जहाद्वारा लोकमानंको एही स्थान को जीवाई कौनसी असुविधा हेबो नाही। विशेषकर शीत एवं ग्रीष्म समय पिकनिक पई पर्यटक माने स्थान परिदर्शन करिथांती। प्राकृतिक सौंदर्यतार परिपूर्ण देवझरण जलप्रपातटी सदा सर्वदा पर्यटकों को निज आड़ को आकृष्ट करिथाए। प्राकृतिक परिवेश सहित यह एक शांतिपूर्ण स्थान। तो चलंतु थरे बुली देखिबा एही देवझरण जलप्रपात को एवं यार सौंदर्यता को उपभोग करिबा। यही वीडियोटी को संपूर्ण भाव में देखिथिबारु आपनको धन्यवाद। एवं आपण जदि आम इंट्रोड्यूसिंग ओडिशा यूट्यूब चैनल को नुआ करि आछंती तेबे आम चैनल को सब्सक्राइब करंतु एवं पाखरे थिबा बेल आइकन को दबाई दियंतु, जहाद्वारा एही परि आसुथिबा आम चैनल रो समस्त वीडियो नोटिफिकेशन आपनको तुरंत मिल जिवो। जदि आपनको एही वीडियोटी भलो लागिला तेबे तळे थिबा कमेंट बॉक्स रे कमेंट करि जणांतु एवं वीडियोटी को बहु मात्रा लाइक शेयर मध्य करंतु। धन्यवाद।